तो गाइस ये है मेरे पास डिस्कवर 110 सीसी बाइक और बाइक काफ़ी ज़्यादा वेट स्मूथ दे रहा है। यहाँ पे देख रहे सिलेंसर में इंजन ऑयल भरा पड़ा है और साथ ही इंजन का बिल्कुल साउंड बेकार हो गया। चलिए एक बार हम बाइक को स्टार्ट करते हैं और आप लोग को थोड़ा साउंड सुना रहे हैं, साउंड आ रहा है। देख ले इंजन में किस तरह टक टक का साउंड आ रहा है। बाइक काफी ज्यादा व्हाइट स्मोक दे रहा है और कस्टमर का कहना है कि 2 मरतबा इस बाइक में इंजन ऑयल खत्म हो गया था। यानी एक व्हाइट स्मोक देगा तो इंजन ऑयल तो कमेगा ही कमेगा, ये तो 100% है। अब बात करें इस बाइक का, मुझे 100% डाउट है कि इस बाइक का पिस्टन सीज मारा है, जिसके वजह से इस बाइक से अभी जो टक टक का साउंड आ रहा है ये रिंग पिस्टन का आ रहा है। चलिए फटाफट से बाइक का हेड ब्लॉक को ओपन करते हैं और देखते हैं इसका पिस्टन सीज मारा है या फिर करेंक इसका डाउन गया है। अगर करेंक डाउन गया होगा या करेंक में थोड़ा भी प्ले होगा तो फुल इंजन का काम होगा, और करेंट सही होगा तो बाइक का हाफ इंजन का काम होगा। बाइक का हमने हेड ब्लॉक ओपन किया, सबसे फर्स्ट ओपन करते हैं मुझे दिखा एक चीज, ब्लॉक हमने टेस्टिंग किया। देखिए ब्लॉक के ऊपर लाइनिंग लाइनिंग कितना ज्यादा है, देख रहे हैं। देखिए इसका पिस्टन जो है सीज मारा है, देखिए देखिए लाइनिंग कितना ज्यादा है इस बाइक का। यहाँ पे अभी तो पिस्टन सीज मारा है। करेंट हमने चेक किया, करेंट का बिल्कुल भी प्ले नहीं है, यानी कि बाइक का फुल इंजन का काम नहीं होगा। अब बात कर ले इसका रिंग पिस्टन का। रिंग पिस्टन देखिए, इसीलिए मैं बोलता हूँ भाई धरपर में गड़बड़ हो जाता है। इधर देखिए एरो निशान, गजब एरो का निशान यहाँ देख रहे हैं। ये किस तरफ रहना चाहिए आप ही लोग कमेंट कीजिए भाई। का एक बार इंजन का शायद काम हुआ हुआ लग रहा है, उसके बाद ही पिस्टल उल्टा है। कंपनी तो ऐसा लापरवाही नहीं कर सकता भाई, इसका पिस्टल उल्टा है। चलिए इसको क्लीन करते हैं, देखते हैं शायद ये 30 नंबर का बोर हुआ है और इसको पिस्टल एरो का निशान जो है एग्जॉस्ट साइड होना चाहिए। एरो का निशान डाल दिया कार्बोरेटर की तरफ और इंजन को कर दिया फिट। देख रहे हैं पिस्टन का ऐसी की तैसी हो गया, उल्टा पिस्टन डाल दिया। तो अभी इस बाइक के अंदर कस्टमर से बात करते हैं 50 का बोर करवाएगा या नहीं तो ब्लॉक नया डालेगा। साथ ही इसका हेड का भी काम करवाना पड़ेगा। हेड का भी यहाँ पे देख रहे हैं थोड़ा बल्ब लग रहा है। ये टाइपर थोड़ा भाई टाइपर तो ढीला है, फिर यहाँ पे गैपिंग तो है। मुझे लग रहा है इसका बल्ब थोड़ा लीकेज है, हेड लीकेज है एग्जॉस्ट वाला, क्योंकि कंप्रेसर भी बिल्कुल डाउन जा रहा था और साथ ही इंजन का साउंड भी खराब था। बाकी बात इधर करेंक इसका परफेक्ट है। करेंक में तो इस तरह से थोड़ा साइड प्ले रहेगा, लेकिन थोड़ा भी एक पेपर बराबर अगर सेंटर प्ले रहा ना, फिर इंजन आप कितना अच्छा से बना दीजिए तो काम नहीं कर चलेगा। और मैं एक चीज़ अभी भी आप लोगों को बोल रहा हूँ भाई, कभी भी बाइक का इंजन असेंबल करते हैं ठीका पट्टा वाला काम नहीं कीजिए। जो पार्ट है जेनवन डालिए और परफेक्ट तरीका से काम कीजिए। बहुत ऐसे देख रहे कि बोल रहे कि 2000 में हम इंजन का काम कर देंगे, 500 में कर देंगे, 1000 में कर देंगे, तो भाई ऐसा नहीं है। ठीका पट्टा वाले मेरे यहाँ काम नहीं होता है, जो भी काम होगा प्रॉपर होगा।